वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको लेकर चलते हैं चंडीगढ़ बर्ड पार्क की एक शांत और सुकून भरी सैर पर। वीडियो की शुरुआत पार्क के एंट्रेंस और आसपास की हरियाली से होती है, जहां से ही प्रकृति की सुंदरता महसूस होने लगती है। पहले हिस्से में आप देखेंगे साफ सुथरे रास्ते, घने पेड़ और खुले वातावरण में उड़ते पक्षी। यहाँ की शांति और ठंडी हवा मन को बहुत अच्छा एहसास कराती है। वीडियो के बीच में हम आपको दिखाते हैं रंग बिरंगे देशी और विदेशी पक्षी, जिनकी चहचहाहट पूरे माहौल को जीवंत बना देती है। खासकर सर्दियों में आने वाले माइग्रेटरी बर्ड्स इस पार्क का मुख्य आकर्षण है। आगे वीडियो में बर्ड वॉचिंग एरिया और लेक के आसपास का नज़ारा दिखाई देता है, जहां लोग नेचर वॉक, फोटोग्राफी और फैमिली के साथ क्वालिटी टाइम बिताते नजर आते हैं। अंतिम हिस्से में पार्क का शांत वातावरण और प्रकृति की खूबसूरती आपको शहर की भागदौड़ से दूर ले जाती है। यह जगह उन सभी के लिए परफेक्ट है जो सुकून, ताजगी और प्रकृति से जुड़ना चाहते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसी ही ट्रैवल और नेचर से जुड़ी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सपोर्ट करें।